Hello everybody, welcome to Mamta Didi classes. Today we will read a play from 8th standard. The name of play is A Strange Trial. Okay, first of all we will understand the meaning of strange and trial. Okay, strange mean ajeeb and trial means mukaddama. This is a play. And this play is written by Lewis Carroll. Lewis Carroll. Okay, this play is written by Lewis Carroll, and this play is based on a dream. This play is based on a dream. Okay, you can say this is a imaginary play. Okay, and you can found this play in the book Alice in Wonderland. Okay, you can found this play in a book Alice in Wonderland. Okay, and it is all about a rabbit that Alice, that is, I think, Alice is 10-year-old girl. Okay, this play is based on a girl. That name is Alice, and she is 10 years old, and while she was sleeping she had a dream. Okay, and in her dream he saw a strange land. Okay, what she saw in her dream, she saw a rabbit that Alice remembered, and that it entered the hole. Okay, and the strange trial was a dream of Alice that she saw and was not reality. When he entered the hole, she found herself in a new world, a new strange world. Okay, in the current play Alice is attending a strange trial. Okay, so you can say this is play that revolves around strange trials. Okay, and there are so many characters, there are so many strange characters in this play. We will read the play and understand what the idea of writer. Okay, and this play is written for the amusement. Okay, the main idea of this play is to arouse amusement among the child. Okay, तो इस जो play है इसका main जो topic है या main जो idea है बच्चों में amusement को create करना, उसको entertain करना है, because this is not belongs to a reality, तो reality से belong नहीं करता है ये play. ये एक imaginary है, जैसे आप cartoons देखते हो टीवी पर, एनिमेशन मूवीज देखते हो, तो वो क्या होती है, काल्पनिक होती हैं, टोटली इमेजिनरी होती हैं. तो जस्ट लाइक दिस प्ले इज टोटली बेस्ड ऑन इमेजिनेशन, है ना. तो ऐसा कुछ रियलिटी में होता तो नहीं है, लेकिन सिर्फ स्ट्रेंज ट्रायल के थ्रू बच्चों को अम्यूज करने के लिए, बच्चों को एंटरटेन करने के लिए इस प्ले को लिखा गया है. सो वी विल रीड द प्ले एंड नो अबाउट दिस प्ले मोर एंड मोर. ओके okay, children of all ages as well as adults have been delighted and charmed by Lewis Carroll's Alice in Wonderland. The author invented this story to amuse Alice, a 10 years old girl. Okay, the little girl Alice in the story has a strange and a wonderful dream, which begins with her following a rabbit into its hole. She finds herself in a new world where she meets all kinds of unusual creatures who talk to her and lead her into a series of adventures. In this play, we see Alice attending a strange trial.
and enter Alice in front of the curtain looking lost and bewildered. अब इस प्ले में होता क्या है, क्योंकि ये प्ले है ना, तो प्ले कहाँ पे होता है, एक स्टेज बनी होती है, तो आप इसमें देख सकते हैं जब ये प्ले स्टार्ट होता है तो एलिस कर्टिन के आगे खड़ी है और वो कुछ खोई हुई, लॉस्ट और कुछ बिवल्डर, परेशान सी नज़र आ रही है. होता क्या है एक्चुअल में, जो एलिस है वो एक ड्रीम देखती है, ठीक है. तो उस ड्रीम में एक रैबिट को फॉलो करती करती वो एक हॉल के अंदर चली जाती है, और जब उस हॉल में पहुंचती है तो वहां पर सब कुछ उसको बिल्कुल स्ट्रेंज करेक्टर्स, स्ट्रेंज थिंग्स नज़र आती हैं जो उसके साथ बातें करते हैं. तो वहाँ पे एक सीरीज ऑफ एडवेंचर्स स्टार्ट हो जाती है ना. तो जब ये प्ले स्टार्ट होता है तो एलिस इन फ्रंट ऑफ द कर्टन्स खड़ी है लुकिंग लॉस्ट एंड बिवेल्डर्ड. ओके, तो एलिस कहती क्या है, ठीक है, एलिस क्या बोलती है, डियर चेयर, हाउ क्योर एवरी थिंग्स टूडे, आई वंडर इफ आई हैव बीन चेंज इन द नाइट, लेट मी थिंक, वॉज आई द सेम वेन आई गॉट अप इन द मॉर्निंग, I remember following a white rabbit. I entered the rabbit hole behind it. Then I saw a whole lot of odd creatures who said odd things and even acted oddly. I talked to a king and a queen and attended a mad tea party. I remember drinking a strange liquid which made me grow smaller. Then I ate a cake and began to grow larger again. Oh dear, I feel so different, but if I am not the same, the question is, who in the world am I? Ah, that is the puzzle. अब देखो, एलिस जो कर्टेन्स के सामने खड़ी है स्टेज पर, तो वो कहती है अपने आप से कि हाउ क्यूर एवरी थिंग इज टूडे, आज सब कुछ कितना अजीबो गरीब लग रहा है. आई वंडर्ड, मुझे बड़ी हैरानी है कि इफ़ आई हैव बीन चेंज इन द नाइट, क्या मैं रात में चेंज हो गई हूँ, लेट मी थिंक, मुझे सोचने दो, क्या मैं वही हूँ जब मैं जो सुबह उठी थी. मुझे याद है कि मैं एक वाइट रैबिट का पीछा कर रही थी और रैबिट होल के अंदर चला गया, फिर मैंने वहाँ पर अजीबो गरीब क्रिएचर्स देखे जो कि डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स कर रहे थे और बड़े अजीबो गरीब तरीके से व्यवहार कर रहे थे. मैंने किंग एंड क्वीन से भी बात की और फिर मैंने मैड टी पार्टी भी अटेंड की. आई रिमेम्बर, मुझे याद है कि मैंने एक स्ट्रेंज सा लिक्विड पिया था जिससे मैं स्मॉलर हो गई, और फिर मैंने एक केक खाया और जिससे मैं दोबारा से ग्रो लार्जर, बड़ी हो गई. फिर वो अपने आप से कहती है कि ओ डियर, आई फील सो डिफरेंट, मुझे बड़ा ही अजीब लग रहा है. बट इफ आई एम नॉट द सेम, अगर मैं सेम नहीं हूँ तो क्वेश्चन ये उठता है कि हु इन द वर्ल्ड एम आई, तो मैं कौन से वर्ल्ड में हूँ. आह, दैट इज द पजल. वो कहती है कि मैं तो परेशान हो गई हूँ, मैं तो एक पहेली में फंस चुकी हूँ. I'm sure I'm not Ada, for she has long ringlets, and I'm sure I can't be Babel, for I know so much and she knows so little. Besides, she is she and I am I, and oh, how puzzling it all is. अब वो कहती है कि हाँ, मुझे विश्वास है कि मैं अदा नहीं हूँ. अदा क्या है, उसकी फ्रेंड का नाम है, क्योंकि उसके जो बाल हैं वो रिंगलेट्स, घुंघराले हैं, है ना. एंड आई एम श्योर आई कांट बी मैबल, और मैं मैबल भी नहीं हूँ. मैबल इज द name of another friend, okay, for I know so much and she knows so little, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा जानती हूँ और वो बहुत कम जानती हैं. Besides, she is she, और इसके बावजूद वो है और मैं हूँ. Oh, how puzzling it all is, वो कहती है कि सब कुछ कितना puzzling है. Let me see if I know all the things I used to know, वो कहती है चलो फिर देखते हैं कि क्या मुझे वो चीज़ें पता हैं जो मुझे पहले पता थी. 4 times 5 is 12 and 4 times 6 is 13, that is wrong, वो कहती है कि हाँ, 4 4 5 12 और 4 times 6 is 13. वो टेबल पढ़ती है, कहती है हाँ ये तो रॉन्ग है, आई नो, मुझे पता है. लेट अस ट्राई ज्योग्राफी, चलो मैं ज्योग्राफी को ट्राई करती हूँ. लंदन इज द कैपिटल ऑफ पेरिस एंड पेरिस इज द कैपिटल ऑफ रोम, नो दैट इज ऑल रॉन्ग टू. वो कहती है कि हाँ, लंदन पेरिस की कैपिटल है और पेरिस रोम की कैपिटल है, हाँ ये तो गलत है, मुझे पता है. वेल समवन टेल मी व्हाट इज हैपनिंग, और फिर वो जोर से चलाती है कि क्या कोई मुझे बताएगा क्या हो रहा है. अब होता क्या है, ऑफ स्टेज, स्टेज के पीछे कुछ वॉइसेस आती हैं, है ना, आवाज़ें आती हैं. ये जो आवाज़ें होती हैं, द ट्रायल इज बिगिनिंग, तो क्या आवाज़ आती है कि मुकदमा शुरू हो रहा है. एलिस, व्हाट ट्रायल इज दिस, वो कहती है ये कौन सा मुकदमा.
एंटर ग्रीफन, इट टेक एलिस बाय द हैंड एंड हरीड ऑफ। अब यहाँ पे एक करेक्टर आता है जिसका नाम है ग्रीफन, ओके, ये कार्टूनिक करेक्टर है, तो वो एलिस को पकड़कर, उसका हाथ पकड़कर वहां से फटाफट से वो चला जाता है उसको साथ में लेकर। ग्रीफन, कम ऑन, ग्रीफन कहता है कि हाँ जल्दी चलो एलिस, वेयर आर वी गोइंग, एलिस पूछती है कि हम कहाँ जा रहे हैं। ग्रीफन, कम ऑन हरी, ग्रीफन कहता है कि जल्दी करो, कर्टेन ओपन्स, और इतनी देर में कर्टेन ओपन हो जाते हैं बिकॉज वी आर रीडिंग अ प्ले, है ना, तो प्ले में क्या है, कर्टन, पर्दे उड़ जाते हैं। अब होता क्या है, वहाँ पे एक सीन सेट होता है, द सीन इज सेट लाइक अ कोर्ट सीन, तो ये सीन ऐसे सेट हुआ है जैसे कि किसी कोर्ट में मुकदमा चल रहा हो। द किंग एंड द क्वीन ऑफ हार्ट्स सिट ऑन देयर थ्रोन्स विद अ होल पैक ऑफ कार्ड्स अराउंड देम, और वहाँ पे होता क्या है, जो आपने ताश देखी होगी, है ना, जो प्लेइंग कार्ड्स होते हैं, तो वहाँ पे एक दिल बना होता है ना उसको, वहाँ पे राजा रानी किंग क्वीन बने होते हैं, तो वहाँ पर जो हार्ट के किंग और क्वीन हैं वो बैठे हुए हैं और अपने सिंहासन पर, उनके आसपास सारे जो पैक ऑफ कार्ड्स हैं वो उनके आसपास वहाँ पर वो भी हैं, ओके, तो ये सीन है वहाँ का। द नेव स्टैंड बिफोर दैम इन चेन्स, अब नेव कौन है, जोकर, तो ताश के पत्तों में जोकर होता है ना, तो जोकर को जकड़ा हुआ है चेन्स में विद अ सोल्जर गार्डिंग हिम ऑन ईच साइड, और उसकी दोनों साइड्स में जो सोल्जर हैं उसको गार्ड कर रहे हैं कि वो कहीं भाग ना जाए। द वाइट रैबिट स्टैंड नियर द किंग होल्डिंग अ ट्रम्पेट एंड अ स्क्रोल, और वहाँ पर जो वाइट रैबिट है जिसका एलिस पीछा कर रही थी, है ना, तो वो किंग के बिल्कुल पास में खड़ा है और उसने हाथ में एक बिगुल पकड़ा हुआ है और एक स्क्रोल, स्क्रोल बोल सकते हो जिसे रोल होता है किसी चीज़ का, है ना, तो वैसे पकड़ा हुआ है। 12 क्रिएचर्स बर्ड और बी सिट बिहाइंड अ लॉन्ग टेबल, और वहाँ पर कोर्ट रूम में 12 डिफरेंट टाइप के क्रिएचर्स हैं, वो बर्ड्स भी हैं कुछ, उसमें कुछ बीस्ट हैं, जंगली जानवर हैं, और एक लॉन्ग टेबल पर के पीछे बैठे हुए हैं। अ लार्ज डिश ऑफ टार्ट लाइट ऑन लाइज ऑन अ टेबल, और वहाँ पर कचौड़ियों की एक प्लेट पड़ी हुई है टेबल के ऊपर। एंड एलिस एंटर ड्रैग्ड इन बाय ग्रीफन, और जो ग्रीफन है वो एलिस को घसीटता हुआ लाता है और वहाँ पे एंटर करता है। एंड देन दिस इज एलिस टर्न, अब एलिस क्या कहती है, ओ माई गुडनेस, हे मेरे भगवान, इट इज़ हैपनिंग अगेन, ये तो दोबारा से होने लग पड़ा, टू ऑडियंस, वो ऑडियंस की तरफ इशारा करके कहती है, आई एम श्योर यू हैव नॉट मेट दिस पीपल बिफोर बट आई हैव, वो कहती है कि हाँ मुझे विश्वास है कि आप इन लोगों से पहले नहीं मिले हो लेकिन मैं मिल चुकी हूँ, प्राउडली लेट मी इंट्रोड्यूस देम टू यू, तो मुझे बड़ी खुशी होगी कि मैं इन लोगों को आपसे इंट्रोड्यूस करवाती हूँ। वो क्या कहती है, दिस इज किंग ऑफ हार्ट्स, और ये राजा हैं, ठीक है, हार्ट्स जिसको बोल सकते हो, दिल बोलते हैं शायद, है ना, तो उस जो ताश के पत्तों में होता है, तो कहती है ये राजा है, ही इज काइंड किंग, ये बड़ा दयालु राजा है, बट नॉट वेरी क्लेवर, और ये बड़ा ज़्यादा चतुर नहीं है, लुक ही इज वियरिंग अ विग, देखिए इसने नकली बालों वाली विग लगाई हुई है, ही मस्ट बी द जज टूडे, और लगता है कि आज ये जज है। एंड दिस इज द क्वीन ऑफ हार्ट्स, और ये क्या है, रानी है, शी लव्स टू से ऑफ विद देयर हेड्स इफ शी डजंट लाइक यू, अगर ये आपको पसंद नहीं करती है तो ये क्या बोलेगी कि इसका सर कलम कर दो, इसका सर काट दो, सो यू हैड बेटर बी केयरफुल, और ये आपके लिए अच्छा होगा कि आप इससे सावधान रही। अब वो पॉइंट करती है नेव की तरफ, जोकर की तरफ इशारा करते हुए कहती है, एंड दिस पुअर मैन इज अ प्रिजनर, और ये बेचारा गरीब सा आदमी एक कैदी है, हु हैज़ बीन कॉट फॉर स्टीलिंग, जिसे चोरी के इल्ज़ाम में पकड़ा गया है, दोज टू ऑफिसर्स आर गार्डिंग हिम, और ये दो ऑफिसर इसको गार्ड कर रहे हैं, एंड दीज आर माई डियर फ्रेंड्स, और ये मेरे फ्रेंड्स हैं, पॉइंट टू वाइट रैबिट, वाइट रैबिट की तरफ इशारा करते हुए कहती है, मीट द वाइट रैबिट, वाइट रैबिट से मेरी ये, ही इज़ सो वेरी क्लेवर, ये बहुत ज़्यादा चलाक है, शी टेक्स ग्रीफन बाय द हैंड, और वो ग्रीफन को हाथ से पकड़ कर लाती है और कहती है, एंड मिस्टर ग्रीफन, ये है मिस्टर ग्रीफन, यू डोंट ऑफन सी वंडरफुल क्रिएचर्स लाइक दिस हियर, आपने कभी भी अपनी ज़िंदगी में ऐसे क्रिएचर नहीं देखे होंगे। एलिस गोज अप टू द ज्यूरी बॉक्स, अब वो ज्यूरी बॉक्स की तरफ जाती हैं जहाँ पर 12 क्रिएचर्स बैठे हुए हैं जिसमें कुछ बर्ड्स हैं, कुछ बीस्ट हैं, है ना, अब वो कहती है, आई एम श्योर यू आर वॉन्डरिंग वॉट दिस क्रिएचर्स आर डूइंग, वो कहती है कि मुझे
विश्वास है कि आप लोग हैरान हो रहे होंगे देखकर कि ये क्रिएचर्स कर क्या रहे हैं। दे आर सपोज टू बी द ज्यूरर्स, तो मुझे ऐसे लग रहा है कि आज ये ज्यूरर्स हैं, ठीक है, जिसको ज्यूरी मेंबर्स बोलते हैं। द ज्यूरी मैन राइट बिजली ऑन द स्लेट्स। अब जो ज्यूरी मेंबर्स हैं वो कुछ बिजी हैं लिखने में, अब उनके आगे स्लेट्स पड़ी हुई हैं, उस पर कुछ लिख रहे हैं। एलिस कहती है इन स्ट्रेंज विस्पर टू ग्रीफन, व्हाट आर दे राइटिंग, द ट्रायल हैजन बिगन एज येट। तो वो धीरे धीरे ग्रीफन को कान में कुछ कहती है कि ये क्या कर रहे हैं, अभी तो ट्रायल शुरू भी नहीं हुआ, मुकदमा तो अभी शुरू भी नहीं हुआ। ग्रीफन कहता है दे आर पुटिंग डाउन देयर नेम्स फॉर फियर दे शुड फॉरगेट देम बिफोर द एंड ऑफ अ ट्रायल। ग्रीफन कहता है कि अपना अपना नाम लिख रहे हैं अपनी स्लीट के ऊपर, इन्हें डाउट है, इन्हें ये डर है कि कहीं मुकदमा खत्म होने से पहले ये अपने नाम को ना भूल जाएं। अब एलिस कहती है स्टूपिड थिंग्स, कितनी बकवास चीजें हैं। एलिस पिक्ड अप द डिश ऑफ टार्ट्स एंड स्मेल इट। अब वो वहां पर लॉन्ग टेबल के ऊपर जो एक डिश पड़ी है जिसमें कुछ चोड़ियां पड़ी हुई हैं, उसको पकड़ कर कहती है और उसको सूंघती है। शी टर्न टू द ऑडियंस, और वो ऑडियंस की तरफ उस प्लेट को करती है। These are the tarts which the knave must have stolen. ये वही कचौड़ियां हैं जिसे नेव ने चुराया होगा। I wish they had get the trial done and hand down the refreshment. वो कहती है कि मुझे उम्मीद है कि ट्रायल खत्म हो जाए और फिर ये रिफ्रेशमेंट हमें मिल जाए। अब व्हाइट रैबिट की टर्न आती है, वो कहता है साइलेंस इन द कोर्ट, खामोश। और फिर क्या होता है, द किंग ऑन हिज स्पेक्टिकल्स एंड लुक अराउंड। अब जो राजा है ना, जो जज है, वो अपनी स्पेक्टिकल्स में से देखता है इधर उधर। किंग कहता है रीड द एक्यूजेशन, इल्जाम को पढ़ा जाए। व्हाइट रैबिट क्या कहता है, ब्लो थ्री ब्लास्ट ऑन द ट्रम्पेट, अनरोल स्क्रोल एंड रीड। और वो जो उसके पास बिगुल है उसको 3 बार बजाता है और उस स्क्रोल को अनरोल करता है, उसको खोलता है ना। रोल क्या होता है, किसी चीज़ को रोल रोल करना, और अनरोल होता है उसको खोल देना, है ना। उस स्क्रोल को अनरोल करता है और पढ़ता है। द क्वीन ऑफ हार्ट शी मेड सम टार्ट्स ऑल ऑन अ समर डे, द नेव ऑफ हार्ट ही स्टोल दोज टार्ट्स एंड टुक देम क्वाइट अवे। अब वो बड़े पोएटिक मैनर्स कहता है कि जो रानी थी उसने कुछ टार्ट्स बनाए इतनी गर्मी में और नेव ने उसको चुरा लिए एंड टुक देम क्वाइट अवे, और चोरी चोरी से उसको चुरा के वहाँ से चला गया। अब किंग कहता है ज्यूरी से कंसिडर योर वर्डिक्ट, अपना फैसला सुनाइए। अब वाइट रैबिट कहता है नॉट येट नॉट येट, देयर इज अ ग्रेट डील टू कम। वो कहता है अभी नहीं महाराज, अभी तो बहुत ज़्यादा गवाह आने हैं, अभी बहुत ज़्यादा सबूत बाकी हैं। किंग कॉल द फर्स्ट विटनेस, अब राजा कहता है कि पहले विटनेस को बुलाओ। वाइट रैबिट ब्लो थ्री ब्लास्ट ऑन ट्रम्पेट फर्स्ट विटनेस, और वो फिर 3 बार बिगुल बजाता है, कहता है पहला गवाह हाजिर हो। अब होता क्या है, एंटर मैड हैटर विद अ टी कप इन वन हैंड एंड अ पीस ऑफ ब्रेड एंड बटर इन द अदर हैंड। अब वहाँ पे एक मैड हैटर नाम का करेक्टर आता है, बड़ी सी उसने हैट डाली होती है सिर पर, है ना। तो उसके हाथ में टी कप है एक हाथ में और दूसरे में ब्रेड है जिस पे बटर लगा हुआ है। ओके, अब एलिस कहती है ऑडियंस को दैट इज अ मैड हैटर, ही इज क्वाइट मैड, ये है मैड हैटर जो कि बिल्कुल पागल है। हैटर आई बेग पार्डन योर मेजिस्ट्री फॉर ब्रिंगिंग दिस इन, बट आई हैडन क्वाइट फिनिश्ड माई टी वेन आई वॉज सेंट फॉर। अब मैड हैटर कहता है कि महाराज मैं क्षमा चाहता हूँ फॉर ब्रिंगिंग दीज, इन चीज़ों को लाने के लिए कोर्ट में। उसने चाय का कप पकड़ा हुआ है ना और ब्रेड एंड बटर पकड़ा है, तो कहता है इन चीज़ों के लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन जब मुझे संदेशा भेजा गया तो मैंने अपनी चाय ख़त्म नहीं की थी। किंग कहता है यू आउट टू हैव फिनिश्ड, तुम्हें ख़त्म करनी चाहिए। वैन डिड यू बिगिन, तुमने कब शुरू की थी। मार्च हियर वॉक इन आर्म विद डोर माउस। अब इतनी देर में वहाँ पे मार्च हेयर नाम का एक करेक्टर है, वो आता है, ठीक है, डोर माउस के साथ, ठीक है, डोर माउस के साथ, ठीक है। डोर माउस भी एक चूहा है और एक जो मार्च हेयर है वो खरगोश है बड़े बड़े कानों वाला। तो दोनों एक दूसरे की बाहों में बाहें डालकर वहाँ पर कोच में एंटर करते हैं। ओके, सो दिस इज एनफ फॉर टुडे, वी विल रीड रिमेनिंग प्ले इन नेक्स्ट वीडियो। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।